कानों में घंटी की आवाज आना या चक्कर आना, आपको ऐसे लगेगा टन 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 की आवाज आ रही है या सू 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 इस तरीके की आ रही है और साथ में चक्कर हो रहेंगे। दोस्तों एक्यूप्रेशर में इतना जबरदस्त पॉइंट है ना, अगर आप इस पे 2 से 3 मिनट डेली हल्के हाथ से मसाज करते हैं तो ये बीमारी आपकी दूर हो जाएगी, पता भी नहीं चलेगा, चुटकियों में दूर। अगर बढ़ती है तो उसको वहीं रोक दो ना, खत्म कर देंगे जड़ से। दोस्तों वो पॉइंट हमारी इस वाले फिंगर में। इसके बैक साइड आएंगे, फर्स्ट ज्वाइंट के जस्ट नीचे, फर्स्ट ज्वाइंट के जस्ट नीचे मिड में। दोस्तों इस पॉइंट का नाम है TW10। इतना जबरदस्त पॉइंट है ना, कान में तो घंटे की आवाज या चक्कर आना दोनों में काम करेगा। करना क्या, आपने इस तरीके से लेना और इसको दबाना चालू कर देना। 2 से 3 मिनट इधर, 2 से 3 मिनट इधर, 3 से 4 सेट कीजिए डेली। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।